हेलो फ्रेंड्स, आपका दोस्त आपका होस्ट अजय। आज हम चलते हैं अपनी गाड़ी में अलॉय व्हील लगवाने। गाइस, अपनी गाड़ी तैयार है स्टील रिम से अलॉय व्हील में चेंज होने के लिए। मैं आइए आपको दिखाता हूँ कि हम लोगों ने अलॉय व्हील जो परचेज़ किए हैं ऑलरेडी मेरी गाड़ी में रखे हुए हैं। वो नहीं बंद होते, निकालना है ना, तो निकाल देंगे। लगी टीपीएम सेंसर। वॉल बॉडी इसी में है, टीपीएस सेंसर लगे हुए हैं इसमें। ये एज इट इज उसमें ट्रांसफ़र होंगे। ये रबर का ये होगा नहीं होगा, ये कटेगा, मतलब दूसरा डालेगा। ये रबर का है, ये निकल जाएगा नहीं निकलता है भाई। और नट वाला होता है वो। अरे दादा, टीपीएमएस इसी में है ना। नलकी है, नलकी नहीं है टीपीएमएस वाली। टीपीएमएस वाला है पूरा सेंसर। नलकी लगने के बाद कटेगा ये। नहीं टीपीएस निकल जाएगा, वो लगवाया वो निकलेगा नहीं, उन्होंने अलग से लगवाया। रबर का लॉक फंस जाता है, लॉक फंसता है। ब्लैक कलर का बता दो कितना निकल रहा है। सारा ब्रिक है, अलॉय में दिक्कत नहीं है, एक भी कम नहीं है। हवा ज़्यादा है इसमें, हवा ज़्यादा है। 39 कर दिए हैं। उनतालीस जा रही है। क्या बता देना कितनी करवानी है आपको। क्या कह रहे हैं? सेंसर ही तो बता रहा है। गाइस, ये देखिए कितना डिफरेंस आ रहा है। फ्रंट में एक अलॉय इंस्टॉल हो चुका है, रियर में अभी स्टील है। गाड़ी का लुक ही बिल्कुल अलग आता है अलॉय डालने के बाद। मैं पीछे हूँ। टायर्स में नाइट्रोजन फिल हो रहा है, अभी देख रहे हैं आप। अभी फ़िलहाल दोनों टायर की हवा ड्रेन होगी कंप्लीट, उसके बाद में फिर नाइट्रोजन फिल होगा।
अभी देख रहे हैं आप पूरी हवा निकल चुकी है। इसके बाद में नाइट्रोजन फिलिंग स्टार्ट होगा। देखेंगे गाड़ी कितनी टिल्ट हो गई है, साइड से पूरी झुकी हुई है। नाइट्रोजन फिलिंग स्टार्ट हो गई है। अभी देखना एयर एकदम से ऊपर आएगा। वन, टू, थ्री, गाड़ी उठना शुरू हो गई है। रिकमेंडेड प्रेशर 34 psi।